मैं घर में जाता हूँ, रात हो चुकी है। और मेरी आगे क्या है? अल्लाह बचा लो, अल्लाह बचा लो। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। मैं यहाँ से भाग जाऊँ। मेरी आगे क्या है भाई, क्या है? मैं किस कतारे में हूँ? मुझे लगता है कि मैं आज मराने जा रहा है। हे अल्लाह मुझे बचा लो, बचा लो आज। हे अल्लाह मुझे बचा लो आज। अचानक में इतने भूत कहाँ से आ गए?